क्या हुआ मुकौदा, सब ठीक तो है ना? वो सूप मेरे नाक में चला गया। इनके स्टैट्स इतने ऊपर कैसे चले गए? मेरा बनाया हुआ खाना, क्या ये इसकी वजह से हुआ होगा? फिर तो इसका मतलब ये बहुत ही खतरनाक चीज है। शायद ये इनके लिए अलग दुनिया वाला खाना है। इससे उनकी ताकत अचानक ही बढ़ रही है। अगर ये किसी को पता चल गया तो फिर तो मेरी खैर ही नहीं यार। मैं ये किसी को पता नहीं चलने दूंगा। हम 2-3 दिनों में वीनन देश पहुंच जाएंगे। बॉर्डर पार करने में हमें आधा दिन भी नहीं लगेगा। यहाँ से आगे जंगल ही रहेगा, तो आज हम सब यहीं पर आराम करेंगे। मैं जरा